मेरे शेर का पहला मक्ता मतला सोरी के उसका आना जैसे इप्तिमा जैसे इप्तिदा धीमी चांदनी रात की तरह के उसका आना जैसे इप्तिदा धीमी चांदनी रात की तरह के उसका जाना उरती नीन तूटे खौब की तरह के हमें नहीं पता ये महबत की करवटो का सिलसिला हमने तो पहली महबत भी की तो इश्क की तरह के हमें नहीं पता ये महबत की करवटो का सिलसिला हमने पहली महबत भी की तो इश्क की तरह वो चला गया तो उसके जाने से क्या होता है के वो चला गया तो उसके जाने से क्या होता है के वो मुझ में शामिल है एक खूबसूरत एहसास की तरह के वो शामिल है मुझ में एक खूबसूरत एहसास की तरह के उसके दिये हुए फूल के उसके दिये हुए फूल मैंने रखे हैं अब तक सहेज के के मैंने उसके दिये हुए फूल अब तक रखे हैं सहेज के मेरी किताबों में महभूब की तरह के तूटे हैं बिखरे हैं के तूटे हैं बिखरे हैं माना हमने तेरे खातिर मगर तू आज भी है तू आज भी है खास तरे अवले इजहार की तरह के तरस जाते उसके दीदार को फकत अतिया के तरस जाते उसके दीदार को फकत अतिया सपनों में रोज, के सपनों में रोज मिलता है वो पहली मुलाकात की तरह शुक्रिया, शायद 12th क्रास में के तुझे निहारना यू बेवजा अच्छा लगता है के तुझे निहारना यू बेवजा अच्छा लगता है तुझ इस आईने में एक बार देख ले वो आईना भी अच्छा लगता है के मुझे सिर्फ तुझ से प्यार नहीं तरी परचाई का भी साथ चलना अच्छा लगता है के तुझे निहारना यूँ बेवजा अच्छा लगता है के चलो कुछ धड़कन की बात कर ले जो ये दिल दिया है तुमने ये दिल ही नहीं इसका धड़कना भी अच्छा लगता है के तुझे निहारना यूँ बेवजा अच्छा लगता है यूँ तो कट जाई की जिन्दगी बेशक चलते चलते राहों में यूँ ही बेवजा के मगर हर मोड पर तेरा साथ अच्छा लगता है तुझे निहारना यूँ बेवजा अच्छा लगता है के नहीं समझ पाते कभी किसी की कही बाते भी लेकिन के नहीं समझ पाते कभी किसी की कही बाते भी लेकिन ये अनकहा प्यार तेरी आँखों में अच्छा लगता है तुझे निहारना यूँ बेवजा अच्छा लगता है के शब्दों में कभी उल्जे तो कभी सुलच जाते हैं हम मगर तेरे बारे में लिखना अच्छा लगता है तुझे निहार ना यूँ बेवजा अच्छा लगता है Thank you so much